हाय फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बाइक की बैटरी को रिपेयर करना सीखेंगे। तो दोस्तों हमारे पास है एक एक्साइड बैटरी, इसका नाम है एक्साइड की बैटरी है दोस्तों। तो हम इसको आज रिपेयर करना सीखने वाले हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आखिरी तक बने रहें। दोस्तों सब्सक्राइब करें रोबोटिक्स चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे नई वीडियो के अपडेट्स आपको मिल। तो सबसे पहले मैं दोस्तों आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ कि ये वाकई में ख़राब है। तो इसके लिए मैंने दोस्तों एक बल्ब का यूज़ किया है। जैसे ही दोस्तों मैं इसके वायर को लगाता हूँ, आप दोस्तों देख सकते हैं कि ये बल्ब नहीं जल रहा, इसका मतलब बैटरी डेड है। अब मैं इसको मीटर की मदद से भी आपको चेक कर कर दिखाता हूँ। मीटर को दोस्तों आपको डीसी पर सेट कर लेना है और रेड और ब्लैक टर्मिनल को बैटरी के साथ लगाना है। तो दोस्तों आप इसके वोल्टेज को आप देख सकते हैं कि काफ़ी कम है। तो आइए दोस्तों, तो इस वीडियो में हम इस बैटरी को रिपेयर करना सीखते हैं। तो दोस्तों ये आप इन्वर्टर की बैटरी को देख सकते हैं। तो इस इन्वर्टर की बैटरी की मदद से ही हम उस बाइक की बैटरी को रिपेयर करेंगे। तो हमें क्या करना होगा दोस्तों, जो इन्वर्टर की बैटरी का पानी रहता है उसके अंदर वाले पानी को हम बाइक की बैटरी में डालेंगे। ठीक है दोस्तों, इसको निकालने के लिए दोस्तों आप इंजेक्शन का यूज़ करें और उसे एक प्लेट में रख लें। ये आपको दोस्तों सिर्फ़ और सिर्फ 2 इंजेक्शन की ही ज़रूरत पड़ेगी, इससे ज़्यादा पानी हम उसमें नहीं डालेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि ये बैटरी रहती है ना दोस्तों, इसके ऊपर वाले कैप को ओपन करना है। तो जैसे आप देख सकते हैं मैंने पहले से ही ओपन कर लिया है। तो इसे आपको 3 जगह से ओपन करना होता है और ये बैटरी ओपन हो जाती है। अब दोस्तों आप इसमें 6 कैप और एक ऊपर कैप देख सकते हैं। तो दोस्तों जो ऊपर वाला कैप है ना, उसमें हमें वाटर फिल नहीं करना है। ठीक है दोस्तों, और इसके नीचे वाले आप कैप देख सकते हैं, ये तकरीबन दोस्तों 6 हैं। यदि मैं आपको गिन कर दिखाऊं दोस्तों, तो ये पूरे 6 कैप हैं। तो इन 6 कैपों में दोस्तों जो हमने इन्वर्टर की बैटरी से पानी लिया है, उस पानी को हम इसमें फिल कर देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो इन्वर्टर का पानी था वो कुछ समय बाद वाइट कलर का हो जाएगा, और जैसे जैसे समय गुजरता जाएगा इसका रंग चेंज होता जाएगा। उससे पहले ही हम दोस्तों इस पानी को बैटरी में फिल कर लेते हैं। ये पानी दोस्तों आपको बैटरी के अंदर थोड़ा थोड़ा ही डालना है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से हमें इस इंजेक्शन की मदद से बैटरी के हर एक कैप को फिल कर देना है। याद रखें दोस्तों, ये पानी बैटरी के अंदर से निकाला गया है, तो ये अपने हाथों पर ना आए, नहीं तो दोस्तों इससे हम थोड़े जल भी सकते हैं। आपको दोस्तों बड़े ही ध्यान से इस बैटरी के अंदर पानी को डालना है। तो दोस्तों जो हमारे बैटरी के 6 ही कैप थे, आप देख सकते हैं वो फिल हो चुके हैं। अब मैं दोस्तों आपको वोल्ट मीटर की मदद से इसकी रीडिंग को चेक करके दिखाता हूँ कि हम जब ये पानी डालते हैं तो इसकी रीडिंग क्या होती है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये 6 वोल्ट से भी ज़्यादा रीडिंग हमें इस बैटरी से मिल रही है। तो हमें दोस्तों एक काम और करना होगा, इस बैटरी को चार्जिंग पर लगाना होगा। वो भी 1 घंटे के लिए हम इस बैटरी को चार्जिंग पे लगाते हैं। यदि दोस्तों आप बैटरी का चार्जर बनाना चाहते हैं तो मुझे दोस्तों कमेंट करें, मैं आपके लिए एक नई वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं आपको बैटरी का चार्जर बनाना भी सिखाऊंगा। तो ये दोस्तों आपको कुछ इस तरह से बैटरी को चार्जिंग पर लगा देना है। इस बैटरी को चार्ज करने के लिए दोस्तों आप 1 घंटे के लिए छोड़ दें। अब दोस्तों 1 घंटे के बाद अब हम इससे
एक बल्ब लेंगे जो हमने पहले भी यूज़ किया था। उस बल्ब को मैं अब आपको जलाकर दिखाता हूँ। तो ये रहा दोस्तों वो बल्ब। अब इसे हम सिंपली बैटरी के साथ कनेक्ट करेंगे और दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमारा बल्ब है वो जलने लगा है।